है। नंबर 1 भूअर बर्ड। ये पक्षी किसी आर्टिस्ट से कम नहीं, क्योंकि इस पक्षी को हम इंसानों की तरह ही घर सजाने का शौक है। ये पक्षी अपना घोंसला जमीन पर ही बनाती है, लेकिन अगर जब पहली बार इसके घोंसले को देखते हो तो आपको लगेगा कि किसी इंसान का झोपड़ी है। ये पक्षी अपना घोंसला बनाने के लिए कुछ अलग चीज का यूज नहीं करती, बल्कि बाकी पक्षियों की तरह ही है सूखे लकड़ी और घास फूस के यूज करती है। लेकिन ये इस तरह से घोंसले बनाती है कि जो कि बिल्कुल एक आम इंसान के झोपड़ी की तरह लगता है, और इसका घोंसला एक बार बनकर रेडी हो जाता है। ये भूअर बर्ड रंग बिरंग धूलों को लेकर अपने घोंसले में सजाने लगती है। इस चिड़िया का अपने घोंसला सजाने का इतना ज्यादा शौक है कि आसपास में जो भी चीज मिलता है उस चीज को लेकर अपने घोंसले में सजा देती है। तो दोस्तों, इसे देखकर आप एक बात तो समझ ही गए होंगे कि सिर्फ इंसान ही अपने घर सजाने का शौक नहीं रखता, बल्कि चिड़िया भी अपने घोंसला सजाने